ये विंडो एसी है दोस्तों और इसमें ना मोटर आवाज़ कर रहा है। ओके, तो क्या रीज़न हो सकता है वही मैं बताऊंगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, है ना। ये देखिए, ये पहले तो मैं दिखाता हूँ यहाँ पे इसका ब्लोअर है, ये कूलिंग कॉइल साइड वाला। इसके अलावा दोस्तों देखिए ये मोटर है और ये आवाज़ क्यों कर रहा है, क्योंकि इसमें पानी चला गया। जो भी सर्विस किया है ना उसने इसके ऊपर पन्नी वगैरह या कोई चीज़ नहीं लगाया ना, तो पानी चला गया और इन्होंने चला दिया होगा, जिसकी वजह से ये आवाज़ करने लगा। और जब ये मोटर मैं देखा हूँ, कस्टमर ने बुलाया, तो मेरे को नहीं लग रहा है मार्केट में मिलेगा ऐसा मोटर। आप लोगों को क्या लगता है कि ये मोटर मिल जाएगा मार्केट में? कमेंट मार के बताइए अगर मिल जाएगा तो ठीक, क्योंकि मैं इसको निकाला नहीं हूँ, मैं इसलिए वीडियो शूट कर लिया था इसका कि मैं पहले तो मैं भेजूँगा दुकान वगैरह पे दिखाऊँगा, या फिर किसी कबाड़ी के दुकान पे जहाँ पे एसी सब रहता है, वहाँ पे अगर ये मिल जाएगा तो वहाँ से मैं ख़रीदूँगा।